वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आज मैं आपको अपने खेत दिखाऊंगा, तो चलिए खेत के अंदर चलते हैं। मैं आपको सीधा है मेरा एक घर के अंदर खेत, ये वाला ही घर के अंदर है। ये देखिए, ये है मेरा जो खेत असली वाला है, जो घर के बगल में है जस्ट। ये देखिए, ये है सबसे बड़ा वाला खेत हमारा। वो गन्ना भी दिख रहा है, वो भी, वो स्केयर क्रो भी, ये भी। और गाइस, ये कौन सी है, ये कुछ इसका नाम था, ये शायद नाम याद नहीं आ रहा, वरना आपको बताता। ये कौन सी घास है, मतलब घास नहीं, मतलब क्या क्या है। नहीं, हाँ, ये वीट है, वीट। आटा, गेहूँ, जिससे गेहूँ बनता है, निकलता है। अभी ये बड़ी होगी, फिर इसमें गेहूँ आएंगे, फिर उसको तोड़ा जाएगा। बहुत लंबा प्रोसेस होता है आटा बनने का। ये देखिए गाइस, तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय।